आज हम बात करेंगे बिहार एसएससी की ऐसी एग्ज़ाम प्रक्रिया की जिन्होंने सिर्फ 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 7 साल लगा दिए हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह शादी के में 7 साल लगाया जाता है, 7 फेरे लगाए जाते हैं, उसी प्रकार आज हम बात करेंगे। एक अभी एग्ज़ाम दे के आए हैं कैंडिडेट हैं, उनसे और जानेंगे कि कैसा रहा इनका। जी बताइए जी, कैसा रहा आपका एग्ज़ाम? देखिए एग्ज़ाम तो बहुत ईजी था। इंग्लिश में थोड़ा लंबे वर्ड थे, थोड़ा बड़े वर्ड थे, लेकिन फिर भी मेरा प्रैक्टिस सही था, इसलिए हम पूरा कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं हुआ हमसे। और हिंदी की बात बताएं तो हिंदी का वर्ड ईजी था, स्टॉक बहुत कम था, 1364 स्टॉक था, 1364। कीबोर्ड कैसा था? कीबोर्ड मेरे पास सही था, मेरा कीबोर्ड सही था। कुछ इशू आ रहा है क्या? मेरे कीबोर्ड में कोई इशू नहीं था, लेकिन किसी के कीबोर्ड में इशू था। तो चेंज कर रहे थे अंदर? हाँ, चेंज कर रहे थे चेंज कर रहे थे। और हिंदी टाइपिंग के समय इंग्लिश का कोई प्रॉब्लम आया? नहीं, मैं कोई प्रॉब्लम नहीं आया, कुछ वैसा नहीं। ठीक है। और टोटल वर्ड स्टॉक कितना था? इंग्लिश में मेरा टोटल स्टॉक 2007 हुआ, उसमें एक मेरा एरर था, एक और error। हिंदी में 1364 था, क्या उसमें नो एरर था। क्या लग रहा है कितना कटअप जाना चाहिए? कटअप का तो अंदाजा नहीं लगा सकते हम, लेकिन टाइपिंग हम पास हो जाएंगे, कॉन्फिडेंस है तो आराम से। हिंदी 100% बनाए हैं? हाँ, हिंदी में 100% एक्यूरेसी है। चलिए, और टाइम सफिशिएंट था 10 मिनट? मेरे लिए मैं हिंदी में भी 2 मिनट पहले टाइप कर लिया था, और इंग्लिश में भी मेरे 2 टाइम। और अंदर में कुछ हंगामा वगैरह का इशू? नहीं, नहीं, कुछ नहीं था। बच्चों को नहीं, कोई तरह का? नहीं। धन्यवाद, ठीक है, थैंक यू। जैसे होता है। ये थे हमारे कैंडिडेट जो लाइव आके दिए थे। एक और कैंडिडेट को हम लोग देखते हैं जिनका एग्ज़ाम हो। स्टॉप करना, बताते हैं जी। एक और स्टूडेंट है जो अभी हाल ही में एग्ज़ाम दे के आए हैं और ये बताएंगे कि कैसा रहा। इंग्लिश में कैसा था पैसे? आसान था, वो सब मीडियम नहीं कह सकते हैं, उसको आसान ही कह सकते हैं। कल जैसे नहीं शिकायत टफ नहीं था, वो बहुत आसान ही था। कल शाम के शिफ्ट में टफ था माना जा रहा था कि कल के शाम के शिफ्ट कम नहीं बता सकते हैं, जो हम दिए हैं इंग्लिश आसान ही था, और मिडिल कहा जा सकता है आसान ही, क्योंकि जो सोनी टाइपिंग जी हम लोग तो 8 मिनट में मार के पूरा। और हिंदी कैसा? हिंदी भी आसान था, हिंदी भी उतना भाग नहीं था, हम उसको भी 8 मिनट में समाप्त कर लिया था, दोनों को 8 मिनट में समाप्त करके। हिंदी में कोई शिकायत हुआ कि इंग्लिश में आ रहा है? नहीं, शुरुआत में पहला अक्षर दबाए, वहीं जो बैसाखी था भी दबाया हमसे। उसके बाद फिर देखे कि बैक जाके बैक स्पेस से, और फिर हम दाबे हिंदी, तो हिंदी डेमो के लिए काफ़ी समय मिला था। हाँ, डेमो के लिए मेरा काफ़ी समय मिला था, 3 मिनट तक हम हिंदी किए थे। क्या लगता है क्या कट ऑफ जाना चाहिए आगे? जैसे मेरा हिंदी में मात्र 2 गलत है, और उसके बाद इंग्लिश पूरा 100% है, हिंदी 2 है। अब देखिए क्या होता है। आयोग फिजिकल के लिए भी आपने दिया है? नहीं, मेरा फिजिकल नहीं है। अच्छा, स्टेनो के लिए? स्टेनो के लिए मेरा नहीं है। चलिए, और फिर अंदर में कीबोर्ड वगैरह कैसा मिला आपको? अंदर कीबोर्ड अच्छा था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, प्रोडॉट का भी है, कॉर्निकर का भी है, और कुछ लेनवो का भी है। ठीक है, 2-3 प्रकार का कीबोर्ड। ऐसा करा? नहीं, कीबोर्ड शुरुआत में कीबोर्ड जो चेक कर रहा था उसके लिए लग रहा था, जो पासवर्ड डाल रहा था। हाँ, उस समय बाद में जो आ गया मैटर मार रहा था, उसमें किसी प्रकार का कीबोर्ड में दिक्कत नहीं था। चलिए, धन्यवाद। एक और हम बात करेंगे, आपका कैसा गया एग्जाम? मेरा एग्ज़ाम तो एवरेज में सही गया है सर, लेकिन कीबोर्ड में जो बैक स्पेस था, वो बैक स्पेस बड़ा वाला जो सब दिन अभ्यास किए हुए थे, सो उसमें छोटा वाला आ गया, जिसको हमने मॉक टेस्ट के बाद कंप्लेन करा, लेकिन उसका कोई रिस्पांस नहीं लिया गया। कीबोर्ड का गलती नहीं माना जाएगा? नहीं, कीबोर्ड रिस्पांस तो लिया, ऐसा नहीं कि नहीं लिया, बट उसका व्यवस्था नहीं था ऐसा जो रिप्लेस नहीं कर पाया, बाकी सब ठीक तो था। आपने 10 मिनट में कितना वर्ड स्टॉक मारा? इंग्लिश में मेरा 1800 कुछ है, और हिंदी में जो है लगभग 1600 के आसपास है मेरा। आज का कैसा पैसेज था? टफ था, आसान नहीं, था? पैसेज तो एवरेज में था। एवरेज था। हाँ, इंग्लिश में कुछ टफ समय था। का कोई अंदर में शिकायत मिला? नहीं, कोई ऐसा इशू नहीं। हिंदी में? नहीं। हिंदी में। और क्या कहता है, आपने फिजिकल पोस्ट के लिए भी अप्लाई किया? नहीं, फिजिकल नहीं। मेरा स्टेनो के लिए? जी, स्टेनो के लिए? नहीं, स्टेनो भी नहीं है मेरा, नॉन टाइपिंग के लिए प्रॉपर करके ऐसा। क्या लगता है, क्या पीटी में मेंस में आपने कितना बनाया था? मेंस मेरा 135 है। अच्छा, एक्यूरेसी? और एक्यूरेसी मेरा एक्यूरेसी जो है 120 के आसपास जो है। हाँ, उसका चेक जो किए हुए हैं, कुछ ऐसा जो सस्पेंस में भी है, कुछ ऐसा क्वेश्चन, लेकिन उसका अराउंड में 115 या 120। क्या लगता है कब तक प्रक्रिया पूरी होगी? ऐसा कुछ कहना तो BSSC 7 के साल लिए हो गया है, शादी में 7 हाँ। साल 7 फेरे में लगते हैं।
ठीक उसी तरह चल रहा है। 2014 से अभी तक ये तो 7 साल हो रहा है। लग रहा है दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। देखिए अब क्या, ये तो सरकार और ये स्टेनो तो का डेट दे दिया है, हाँ 29 है। स्टेनो का और पूरा प्रक्रिया और प्राइवेट कंपनी को दिया गया है, तो इससे आप किस तरह से ही टाइम को मैनेज कर रहा है सरकार। और ये इसे लास्ट किस तरह शिफ्ट से। था आज का। हाँ ये लास्ट ऐसे ही- ही ऐसे टाइपिंग ही- वाला लास्ट शिफ्ट था। ऐसे ही प्रक्रिया लास्ट था। और जी। चलिए ठीक है, देखते ठीक- हैं। ठीक- ठीक है, धन्यवाद। YouTube चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, उस पर आ जाएगा 403।